भूत बन चुका ये लड़का जल्दी से इस लड़की के शरीर में घुस जाता है और बगल में खड़ी दूसरी लड़की को किस करने लगता है, क्योंकि वो लड़का उस लड़की के साथ बिना पलंग तोड़े ही टपक गया है, जो इसकी आखिरी इच्छा अधूरी रह गई थी जिसे आज उसने पूरी कर डाली। चुंबन क्रिया खत्म करने के बाद वो लड़की के शरीर से बाहर निकलकर अपने पप्पू प्रिंसिपल के पास जाता है और एक कंकाल तंत्र के अंदर घुस जाता है और प्रिंसिपल की मुंडी को पकड़कर प्रिंटर के ऊपर स्कैन कर देता है और उसके पिछवाड़े पर अपने हड्डी वाले पैरों से जम के लात घुसे बरसाता है। वो उस पप्पू प्रिंसिपल को ऐसी ऐसी भूतिया स्टाइल में डराता है, प्रिंसिपल की जिंदगी के एल लग जाते हैं। तभी प्रिंटर से भी प्रिंसिपल की गंदी शक्ल बाहर निकलती है और कंकाल भी प्रिंसिपल को लात मारकर खिड़की से बाहर फेंक देता है। आज स्कूल में एक बड़ा प्रोग्राम था जिसमें एक मिनिस्टर भी आमंत्रित था, लेकिन जैसे ही वो स्टेज पर जाता है तो वो लड़का मिनिस्टर के शरीर में भी चला जाता है और कच्चा निकालकर सभी को दिखाने लगता है, जिससे मिनिस्टर की भी बेइज्जती हो जाती है। मिनिस्टर अपना भाषण जारी रखता है, लेकिन उसे ये बिल्कुल भी पता नहीं थी कि अब जनता ने उसका छोटा हथियार देख लिया है।